Welcome to my secret recipe. माश की दाल के दही बड़े इतने मज़ेदार और नरम कि आपके मुंह में घुल जाएं। It's simply too tempting. So let's start. आधा किलो दही लेंगे और इसको हम अपने ब्लेंडर में डालेंगे और फिर एक प्याली चीनी उसमें ऐड कर देंगे। ये 2 से 3 घंटा पहले से ही भीगी हुई दाल है। इसे हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पीस लेंगे ताकि क्रीम जैसी कंसिस्टेंसी मिल जाए। चम्मच की मदद से हम दही बड़े डालेंगे तेल में। पहले से गरम किया हुआ तेल है वोक में 2-3 एक साथ डाल लेंगे। देखिए कितने प्यारे गोल गोल बन रहे हैं ये। अब इसे पलट लेंगे क्योंकि एक तरफ से ये पक गई है। देखिए कलर डिफरेंस देखिए इनका, ऐसे हल्के से क्रीमी कलर के हो जाते हैं पककर। अब इसे हम पानी में डाल देंगे। इसे थोड़ी सी देर के बाद 10 सेकंड्स के बाद लेकर दोनों हथेलियों में रख के हल्के हाथ से प्रेस करेंगे। ये देखिए पानी निकल जाएगा इसमें से और छन्नी में रख देंगे इनको सबको। अब दही डालेंगे। एक पैलेट में हमने सजा लिए थे सारे। अपनी खट्टी मीठी इमली की चटनी जो हमने पहले से प्रिपेयर करके रखी है, हर दही बड़े पर एक एक ड्रॉप उसका डालेंगे। हम नमक छिड़केंगे सब पे, थोड़ा सा स्प्रिंकल करेंगे, बस थोड़ा थोड़ा पूरी डिश पे छिड़क लेंगे। देखिए कितनी खूबसूरती से ये सज गई ये डिश हमारी। और इसके साथ ही हमारी खट्टी मीठी दही बड़े की, माश की दाल की दही बड़े की डिश तैयार है।